फाइनल रिजल्ट तो आ चुका है 6 का। तो क्या अपनी तीसरी नौकरी जो है पक्की हुई है या नहीं हुई है यार? फाइनल लिस्ट में हम तीसरी बार पहुंचे हैं, तो देखते हैं जरा कि क्या है मुद्दा और क्या है कहानी, कितने नंबर से हुआ है इन या कितने नंबर से हुआ है आउट। तो चलो आगे बढ़ो और बिना देरी करे वीडियो को आगे शुरू करो। और शुरू करने से पहले इस वीडियो को लाइक कर देना, सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना चैनल को द सरकारी गाय को। तो आज का दिन 7 दिसंबर 2022। तो भैया गवर्नमेंट ने अपनी एसएससी जो है उन्होंने रिजल्ट तो डिक्लेयर कर दिया है सीएचएसएल का। अपन लेकर आए थे लगभग 2 नवंबर को अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, और आज है 7 दिसंबर। तो यानी कि लगभग 35 दिन हो चुके हैं रिजल्ट। भाई 35 दिन बाद रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया है। अभी मैं थोड़ा बाहर था, फिलहाल अभी घर पहुंचा हूँ और रात होने वाली है और 8 दिसंबर होने वाली है कुछ ही देर में। तो उससे पहले रिजल्ट को चेक करते हैं। जब मैं बाहर था मैंने थोड़ा थोड़ा ऐसी सर्च मार के देखा था, बट मैं प्रॉपरली देख नहीं पाया। मैंने हल्का हल्का कट ऑफ पे नज़र मारी थी और मैंने एक उसमें बड़ी चीज़ पे गौर किया। तो वो मैं आपको ज़रा दिखाता हूँ इसमें। ये हमने खोला एसएससी अपना ढंग से। तो आई वॉज अनेबल टू सी कि व्हाट वाज द प्रॉपर, कि क्या है क्या नहीं है। अपना रिजल्ट जो है वो भी देखते हैं। और मेन जो बात जो है वो ये कि क्या फाइनली एमटीएस से ऊपर बढ़ पाएंगे इस वाली रिजल्ट से या नहीं, देखते हैं जरा। सो हियर वी गो इन द सीएचएसएल 2020 रिजल्ट। इसमें हम जाते हैं, थोड़ा नीचे आते हैं, नीचे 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 नीचे, हाँ ये रहा एक नोटिस और एक अपना फाइनल रिजल्ट का पीडीएफ। तो नोटिस के अंदर जाते हैं जरा। ये अपना फाइनल रिजल्ट डीवी का रिजल्ट जो आया था अपना 18 तारीख को हुआ था, ठीक है। ये वैकेंसीज हैं टोटल 4791 और जो कैंडिडेट सेलेक्ट किए गए हैं वो है 4791। ओके ओके ओके। तो कट ऑफ ज़रा थोड़ा थोड़ा देखें तो भाई ये कट ऑफ मतलब हद पार ज़्यादा है यार, जितना मैं देख पा रहा हूँ। किसी में 274, 270, 225, ये थोड़ी सी कम है कट ऑफ। बट 243, 232 हम ओबीसी का देख रहे हैं फिलहाल यार। ओबीसी पर नज़र मार मार के देख रहे हैं। 235, 232 और फिर ये 232 और फिर ये 231, फिर 224। ओके यहाँ पे थोड़ा कम है L15 के अंदर। तो ऐसे ही है, काफ़ी है ज़्यादा। और P44 जहाँ पे ज़्यादा वैकेंसी जो पोस्टल असिस्टेंट की है, जो फिलहाल अब सीजीएल के अंदर डाल दी गई है पोस्ट, ये 220 इसकी कट ऑफ है ओबीसी की। ओके, तो ये हो गया अपना राइटअप। अब दूसरा है अपना पीडीएफ। ये जो पीडीएफ है यार अपनी, यही है अपने एमटीएस से आगे बढ़ने की किस्मत का ताला। कि 2019 वाला एमटीएस तो निकाला, तो क्या 2020 का सीएचएसएल निकलेगा या नहीं निकलेगा। तो रोल नंबर क्या है कि अपने को याद है नहीं, और अपन ना यूजुअली रोल नंबर में सर्च भी नहीं करता हूँ। जो सरनेम है मेरा वो काफ़ी यूनिक है, JAJORIA जजोरिया। तो यूजुअली आई सर्च फॉर इट ओनली, कि मैं जजोरिया डाल के देखता हूँ, मिलता है तो ठीक है, नहीं मिलता है तो भी ठीक है। जो मेरे नंबर थे यार वो ज़्यादा नहीं थे, 217 के आसपास नंबर थे मेरे। एंड आई डोंट थिंक कि हुआ होगा, मतलब एकदम उस वाले केस पे एकदम बॉर्डर लाइन केस है। P44 जो है अपना उसमें होने का चांस था, बट जो मैंने कट ऑफ जो देखी है यहाँ पे P44 की ओबीसी कैटेगरी की 220 है और मेरे 217 थे। तो यही सबसे कम है शायद जो मैं देख पा रहा हूँ यहाँ पूरे में, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो वैकेंसी थी वो इसी के अंदर थी, और इसी में अगर नहीं हुआ तो मुश्किल ही हुआ होगा। बट फिर भी तसल्ली के लिए एक बार देख लेते हैं। Ctrl+F वी हैड प्रेस्ड एंड वी आर सर्चिंग फॉर इट, JAJORIA। हाँ, तो एक कंप्यूटर ने एक साउंड निकाला है एंग्री बर्ड्स वाला, पिगी का जो होता है। इट वॉज अनेबल टू फाइंड माई नेम। एक बार और टाइप कर लेते हैं। या दिस साउंड हैज बीन कन्फर्म। सचिन भी डाल के देख ही लेते हैं जरा। ओके, देयर आर 31 सचिन्स, बट इफ यू गो फॉर अ सरनेम विद J, इसने फिर वही साउंड निकाल दिया अपने, इट इज़ अनेबल टू फाउंड। तो जो है कहानी फिलहाल जो कहानी अपनी से रिजल्ट की यार, वो मेरिट आउट पे रुक गई है। ये अपना तीसरा रिजल्ट था फाइनल के अंदर वाला, और इसमें मैं मेरिट आउट हूँ लाइफ में दूसरी बार। दिस इज द सेकेंड टाइम आई हैव बीन मेरिट आउट। इससे पिछली बार मैं मेरिट आउट हुआ दिल्ली फॉरेस्ट गार्ड के अंदर, उसमें 200 में से 200 कट ऑफ गई थी। आई डोंट नो कि ऐसा क्यों हुआ था, बट इस वाले पेपर के अंदर भी मैं मेरिट आउट हो चुका हूँ
पहली बात तो ये कि जो प्री था ना, उसमें मेरा स्कोर 160 के आसपास था, 160 था, तो मतलब मार्जिन था उसमें 20 नंबर का, ऑलमोस्ट मार्जिन था 10-20 नंबर का। और रिटर्न के अंदर शायद मेरे 62-68 के आसपास थे। और सच बात तो ये कि मैं प्री का भी नहीं सोच रहा था क्वालिफाई हो जाएगा, फिर रिटर्न हो गया। तो फिर रिटर्न में सोचा कि चलो फिर थोड़ा आगे और कर लेते हैं, फिर टाइपिंग रह गया, तो टाइपिंग का भी लग रहा था कि हो जाएगा, टाइपिंग भी हो गया। फिर मतलब ये है कि अपनी जो इच्छाएं है ना वो खत्म नहीं होती हैं। कि प्री में सोचा कि चलो खाली प्री निकल जाए, फिर रिटर्न में सोचा चलो रिटर्न निकल जाए, चलो टाइपिंग निकल जाए, चलो डीवी तक पहुंच जाए, सब हो गया। फिर आते थे सोचा कि चलो यार ये भी निकल जाए। और निकलता भी तो शायद दिल्ली तो नहीं मिलता इतने कम नंबर के अंदर, बाहर ही मिलता कहीं ना कहीं, जहाँ भी था दूसरे स्टेट में। तो उससे बेटर तो मैं एमटीएस दिल्ली के अंदर ही प्रेफर करता, तो हो सकता है शायद इसलिए ही किसी और ज़रूरतमंद भाई को सीट की ज़रूरत हो, उसे मिल गई हो वो। क्योंकि मैं तो शायद मुश्किल ही ज्वाइन करता अगर बाहर मिलता तो वो सीट व्यर्थ हो जाती। तो ये उसका एक थोड़ा सा पॉजिटिव साइड है, जिससे मैं अपने दिल को बहलाने की कोशिश कर रहा हूँ कि कोई नहीं, नहीं हुआ है तो एक बार रोल नंबर से और कंफर्म कर लेते हैं लास्ट टाइम। बट 99% नहीं होगा, क्योंकि जजोरिया अगर नहीं है लिस्ट में तो मुश्किल ही होगा। ये क्वालिफाइड एग्जाम्स की मेरी लिस्ट है, इसके अंदर मैंने डाल रखा था ये CHSL 2020, ये एडमिट कार्ड, ये खुला एडमिट कार्ड। यहाँ से मैं कॉल कर लेता हूँ अपना रोल नंबर को कॉपी, Ctrl+C, ये मैंने इसमें डाला रोल नंबर, और ये नहीं मिला, तो नहीं मिला है रोल नंबर तो अपना यही है। क्योंकि अगर हम दूसरे रिजल्ट में जाके देखते हैं इसको, जैसे कि स्किल टेस्ट का जो रिजल्ट था उसके अंदर अगर हम सर्च करें तो ये मिल गया, ये रहा सचिन जजोरिया। तो रोल नंबर अपना यही है, कंफर्म है, यही सेम रोल नंबर सचिन जजोरिया, ये रहा। बट फाइनल लिस्ट में अपना नाम नहीं है, नहीं है फाइनल लिस्ट में अपना नाम। तो इट्स बीन 100% कन्फर्म कि आई हैड बीन मैरिड आउट, और नहीं हुआ है मेरा सिलेक्शन। तो फिलहाल ये रिजल्ट वाली वीडियो में यार मेरी तरफ से इतना ही। इससे पहले आपने एमटीएस की वीडियोस देखी होंगी, और ये CHSL की तो जर्नी थी यहाँ पे, तो यहीं पे ख़त्म होती है एक्चुअली, शुरू होने से पहले ख़त्म हो गई। अगले वाले CHSL का फॉर्म भी आ चुका है, थोड़ी गुड न्यूज़ है। और जो है वो सॉर्टिंग असिस्टेंट, पोस्टल असिस्टेंट की वैकेंसीज थी, उनको सीजन में डाल दिया गया है। तो यार फिलहाल के लिए बस यही था यार, मतलब समझ में नहीं आता हाउ टू रिएक्ट। मतलब मेरिट आउट की फीलिंग अच्छी भी होती है, बुरी भी होती है। मतलब अच्छा इसलिए लग रहा है क्योंकि जिसको सही में सीट की जरूरत थी शायद उसे मिल गई होगी, क्योंकि मेरे पास एक जॉब पहले ही है और मैं दिल्ली के अंदर हूँ, और नंबर मेरा अगर आता भी पॉइंट, क्योंकि बॉर्डर पे था, मतलब मेरा केस तो इतने नंबर पे तो बाहर ही मिलना था एक्चुअली में, दिल्ली नहीं मिलता, बिल्कुल भी नहीं मिलता। तो जिसे एकदम नीड होगी जॉब की उसे मिल गई है। बट इसके अंदर एक थोड़ी अजीब सी बात है, क्योंकि जितनी वैकेंसीज थी उतनी मतलब फुल हुई नहीं है। क्योंकि मैं जहाँ पर भी देख रहा हूँ उसमें काफ़ी वियर्ड केस है, ये मुझे समझ में नहीं आ रहा है जो पैटर्न है। जैसे कि मैं आपको सबसे ऊपर अगर लेके चलूँ, उसमें वैकेंसी इतनी है और अलॉट इतनी हुई है। अगर हम यहाँ की बात करें, जैसे कि L02 में 80 की 13 वैकेंसी, अलॉट 12 हुई हैं। सेम केस काफ़ी जगह हो रहा है ये। OBC की 15 वैकेंसी, जहाँ 12 अलॉट हुई हैं। ऐसे ही जो सबसे कम जिसकी कट ऑफ जाती है, सॉर्टिंग असिस्टेंट होता है या पोस्टल असिस्टेंट होता है, जो P44 जिसका कोड है, P44 कोड के अंदर OBC की 454 वैकेंसी थी, इसमें 316 ही अलॉट हुई हैं। ये चीज़ मुझे बिल्कुल समझ ही नहीं आ रही है, ऐसा क्यों हुआ है, मतलब किस बेस पे है ये कि जितनी वैकेंसी थी वो पूरी की पूरी हुई नहीं। 80 के अंदर 534 वैकेंसी, इसमें 524 हुई हैं। तो मतलब जितनी वैकेंसी थी उतनी अलॉट हुई नहीं है पूरी की पूरी। जैसे कि UR के अंदर भी इतना इतना, मुझे तो समझ में नहीं आ रहा है ज़्यादा। आप में से किसी दर्शक को जो वीडियो देख रहा हो उसे समझ में आ रहा हो, क्योंकि मेरे लिए तो ये काफ़ी नया है ये सब, मतलब। तो जिसको पता हो तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताना कि ऐसा क्यों हुआ है। तो शायद हो सकता है इसी वजह से कट ऑफ ज़्यादा गई है, या जो भी है। मतलब वो डिटेल मार्क्स जो है वो कुछ दिन बाद अपलोड हो जाएंगे। और फाइनल मार्क्स तो मुझे पता ही है मेरे कितने थे, एक बार मैं आपको खोल के दिखा देता हूँ कि कितने थे मेरे मार्क्स। एक सेकेंड। हाँ, ये रहे मेरे मार्क्स। ये 154 मेरे पेपर 1 में मार्क्स थे, फिर 62। और एरर जो परसेंटेज था वो काफ़ी कम था, मतलब मैं UR से भी क्वालिफाई कर रहा था उसे। और ये टाइपिंग की जो बात है उसके लिए भी मैं अलग से बाद में वीडियो बना दूंगा। मैंने हार्डली 1 महीना टाइपिंग करी होगी, मतलब 1 महीने से भी कम ही टाइपिंग करी होगी, और मेरी स्पीड अच्छी खासी आ गई थी। इनफैक्ट वहाँ पे अगर 35 मांगी थी तो मेरी स्पीड 45 तक चली गई थी। और
मैंने सही में इससे पहले कभी भी टाइपिंग की प्रैक्टिस नहीं करी है और मैं देख के करता हूँ, बिना देखे करेंगे अगर हम वहाँ तक जाने के लिए तो उसमें थोड़ा टाइम लगेगा। लेकिन मेरी टाइपिंग स्पीड ठीक-ठाक आ गई थी, मतलब मैं इसको कहूँगा ये बढ़िया परफ़ॉर्मेंस थी मेरी। मुझे इसमें भी डर लग रहा था, बट कुल मिला के यार मतलब मुझे उस बंदे के लिए अच्छा भी लग रहा है, इसका हो गया, बट मुझे अपने लिए बुरा भी लग रहा है सही में, मतलब अगर मैं दिल से बताऊँ तो मेरिट आउट होने के बाद यार। ये लाइफ़ का सेकंड मेरिट आउट है, तो ठीक है, बाय-बाय। आई डोंट नो हाउ टू रिएक्ट, बट ठीक है, मतलब इट्स अ वेरी वियर्ड फीलिंग, मतलब ठीक है यार, जो भी है मतलब कुल मिला के ओके, इट्स फाइन, इट्स गुड, ठीक है। सो CHSL के रिजल्ट वाली वीडियो में फिलहाल के लिए मेरी तरफ से इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी, और पसंद आए तो दोस्त को लाइक कर देना, अपने दोस्त का शेयर कर देना, और जिनका सिलेक्शन होगा उनको मेरी तरफ से बहुत बहुत बधाई। और CHSL के पेपर चल रहे हैं, तो जिनका अभी आने वाला है उनको मेरी तरफ से ऑल द बेस्ट, जिनका अच्छा हो गया उनको भी मेरी तरफ से ऑल द बेस्ट फॉर द रिजल्ट ऑफ प्री एंड मेंस के लिए लगे रहो मेरे दोस्त। सो हसल करो, बसड़ नहीं। तो बाय बाय, टेक केयर, दिस इज योर द सरकारी गाय, नॉट जस्ट एन गवर्नमेंट एम्प्लॉय। बाय बाय, टेक केयर गाइस।